भाई तो व्हाट इज़ अप गाइस। तो आज की वीडियो अपन मॉडर्न कॉम्बैट 5 खेल रहे हैं। तो वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट। ओके तो कहाँ जाना अपन को? ओ सजनी रे कैसे कटे दिन रात कैसे। ओके साले पहले टारगेट पहला तेरी रुको भाई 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 गए, बच गए बच गए बच गए। एक साला यहाँ पे बैठा है ये क- कि- ये ये गया साला है तो बैठा साला गया। यहाँ बच के रहना है भाई। मैं यहीं से गिरा था पिछली बार भाई। भाई इसको बचा लिया, बचा लिया। पिछली बार में बचा नहीं पाया था, इसको बचा लिया। Thanks! Love you! Forever! भाई तू फ्री हो गया भाई, जा भाई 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 Stay close, Mika. मर गया भाई भाई भाई। यार इससे अच्छी तो वो पुरानी वाली गन थी यार। गन एक्सचेंज करनी भाई। तेरी गन कहाँ गई भाई? Music. शिट गिर गया यार। मैं तो इसको निपटा दूं पहले। ऊपर कैसे जाऊं यार? Nice. मतलब ऊपर कैसे जाऊं यार? और कुछ ब्लास्ट ब्लास्ट वाला नहीं है क्या? ब्लास्ट कुछ तो होगा यार। ये क्या है? ये सिलेंडर रखा है तो थोड़ा सा। ओके आग बुझ गई। मिलने का ऊपर जाने का रास्ता मिल गया। बजाओ ताली। तेरी भैंस की साले। रुक जाओ रुक जाओ। साले एक तो इतने हैं यार, कितने भरे हैं साले। ये क्या? ये भी क्या पार्टनर? भम्मस है। ये ट्रिक कैसी लगी मेरी गाइस कमेंट करके बताना। और हाँ, यहाँ तक अगर वीडियो पे आ गए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना और अपना ओपिनियन ज़रूर देना कि मैं वीडियो में क्या क्या इम्प्रूव कर सकता हूँ। ये हुई ना, ये मेरी पार्टनर के पास वापस आ गया। ओके नई दुनिया। इसकी पार्टनर कितनी अच्छी है भाई, उसका साथ दे रही है। और मेरी इसको देखो, ये देखो मेरी कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई मेरी। तो आज की वीडियो में इतना ही गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए टेक केयर।